मैं ये लेके आया हूँ क्योंकि हाँ सैनिटाइजर भी लाना है। ब्रेक थोड़ा सा स्क्वीज हो रहा, मतलब स्क्वीजी साउंड आ रहा है। मोबिल लगाया था सस्पेंशन से, वो टपक के शायद इसमें चला गया, पता नहीं भाई कैसे भी चला गया होगा किसी भी तरीके से। तो हम इसको पहले ठीक कर लेते हैं। ये है डिस्क पैड और हमने डिस्क पैड को गलत चीज से घिस रहा हूँ, इससे घिसना था। और अभी हमारे जो रूटर है, और ये हमने एक कपड़ा रखा है, कपड़े के जो साफ पार्ट है उस साफ पार्ट को हम भिगा लेंगे। ये भिगा लिया, घिसना है। ये वाला है पीछे वाला ब्रेक, देख सकते हो गाइस, बिना किसी साउंड के इतना बढ़िया ब्रेक मैंने मेंटेन किया है।